गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। टुडे हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है माइक्रो इकोनॉमिक्स का इंट्रोडक्शन, जिसके बारे में थोड़ा बहुत मैंने क्लास में ऑलरेडी बता दिया है। सो माइक्रो इकोनॉमिक्स इज वन ऑफ द टू ब्रांचेस, जिसमें से कि एक है मैक्रो एंड द सेकंड इज माइक्रो। माइक्रो इकोनॉमिक्स मीन्स द स्मॉल इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स का वो वाला हिस्सा जो कि एक पर्सन, एक फर्म, एक बिजनेस, इन सब से रिलेटेड होता है। इन अदर वर्ड्स, ये जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है ये इकोनॉमी से डील नहीं करती है, पूरी अर्थव्यवस्था से इसका कोई संदर्भ या मतलब नहीं है। हाउएवर माइक्रो, बहुत सारी छोटी छोटी माइक्रो इकोनॉमिक्स मिलकर ही एक कंट्री, एक स्टेट, एक राज्य की अर्थव्यवस्था को डिटरमाइन करती है, जो कि मैक्रो इकोनॉमिक्स है, जो कि आप अगले साल पढ़ेंगे। तो बेसिकली इकोनॉमिक्स की दो मेजर ब्रांचेस हैं, एक है माइक्रो एंड द सेकंड इज मैक्रो इकोनॉमिक्स। तो माइक्रो का मतलब है एक पर्सन, एक कंपनी, एक घर की जुड़ी अर्थव्यवस्था, जिसमें से कि उनकी जो प्राइमरी जो वैल्यूज हैं वो है बचत करना, पैसे की बचत करना, उसके अलावा अपना फायदा सोचना, ये देखना कि हमें कोई अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट मिले कम से कम दाम में। ये सब वैल्यूज हैं, प्रिंसिपल्स हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स के। इन अदर वर्ड्स, हम कंज्यूमर के बिहेवियर को समझते हैं। कोई चीज 5 रुपए की थी तो मैंने 20 खरीदी, वो 10 रुपए की हो गई तो फिर मैंने 20 नहीं खरीदी, फिर मैंने कम खरीदी क्योंकि वो महंगी हो गई है। अब उसकी वो वाली वैल्यू जो मुझे मिल रही है उससे वैल्यू वो तो सेम है, लेकिन उसका दाम बढ़ गया है। तो जो मॉनेटरी जो टर्म्स हैं उसको देखते हुए लॉ ऑफ डिमांड जो है, जो कि एक टॉपिक है माइक्रो इकोनॉमिक्स का, उसके अकॉर्डिंग मैं कम खरीदूंगा। तो ये माइक्रो इकोनॉमिक्स के प्रिंसिपल्स हैं। अब कुछ चीजें, अब हम इन्हें अलग अलग क्यों पढ़ते हैं, पहले ये अंडरस्टैंड करते हैं। कुछ चीजें जो माइक्रो इकोनॉमिक्स में अच्छी मानी जाती हैं वो मैक्रो में बुरी मानी जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, वन एग्जाम्पल इज सेविंग्स, बचत करना। माइक्रो इकोनॉमिक्स में इसे अच्छा माना जाता है, आपको बचत करनी चाहिए पैसे की, आपको जितना हो सके खर्च नहीं करना चाहिए ताकि आपको भविष्य में वो पैसा आपके काम में आ सके। लेकिन अगर हर किसी ने बचत करना शुरू कर दिया पूरे देश के स्तर पर, एक कंट्री के स्तर पर, तो अर्थव्यवस्था गिर जाएगी, अर्थव्यवस्था खत्म हो जाएगी, क्योंकि कोई प्रोडक्ट्स खरीदेगा नहीं, सब बचत कर रहे हैं। और कोई प्रोडक्ट्स नहीं खरीदेगा तो लोगों की इनकम होनी बंद हो जाएगी। तो जो चीज एक व्यक्ति के लिए, उदाहरण के तौर पर मेरे लिए अच्छी है, वो जरूरी नहीं है कि वो पूरी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी होगी। तो इसीलिए हम माइक्रो और मैक्रो को अलग अलग पढ़ते हैं, क्योंकि इनके जो प्रिंसिपल्स हैं, इनके जो सिद्धांत हैं वो अलग अलग हैं। तो मैक्रो में अगर कोई स्पेशल बात है तो वो ये है कि वो एक पूरी अर्थव्यवस्था की एक नजर होती है, जिसमें कि अर्थव्यवस्था का और आम जन का और हर किसी का फायदा सोचा जाता है, किसी एक व्यक्ति का या सरकार का खुद का फायदा नहीं सोचा जाता। और कई बार एक ही पार्टी माइक्रो भी हो सकती है और मैक्रो भी हो सकती है। जैसे कि अगर हमारी सरकार, हमारे पीएम कभी यूएन में जाके, यूनाइटेड नेशंस में जाके प्रतिनिधित्व करते हैं हमारे देश का, तो उस वक्त वो माइक्रो इकोनॉमिक्स के सिद्धांतों पर सोचेंगे, यानी देश का भला। जबकि अगर वही देश में आकर देश से जुड़े कुछ फैसले लेते हैं, कुछ जरूरी डिसीजंस लेते हैं इकोनॉमी से जुड़े, तो फिर वो मैक्रो इकोनॉमिक्स बन जाता है, क्योंकि फिर वो सबका सोच रहे हैं। तो इसी तरीके से एक ही पार्टी दो अलग अलग नजरिए रख सकती है। तो माइक्रो और मैक्रो में काफी अलग अलग फर्क हैं, बट इनका स्कोप समझना एक बहुत जरूरी है आपके लिए। इनके स्कोप में शामिल हैं इनके स्टेडी मैटर,
कि हम इसमें क्या क्या पढ़ते हैं। तो इकोनॉमिक्स एक तो स्टडी है लाइफस्टाइल का, वेलबींग का, लोग क्या खा रहे हैं, क्या पहन रहे हैं, किस तरह का जीवन व्यापन कर रहे हैं, कैसे उनकी इनकम हो रही है और कैसे वो उस इनकम को खर्च कर रहे हैं। माइक्रो इकोनॉमिक्स में ये एक बड़ा पोर्शन है। उसके अलावा जो भी विकल्प हैं लोगों के पास, हर एक प्राकृतिक संसाधन से जुड़े, उन विकल्पों को भी हम डिस्कस करते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स में। उदाहरण के तौर पर आपकी एक जमीन है, आप उस पर 5 तरह की चीजें उगा सकते हो, गन्ना, गेहूं, चावल, कॉटन और एक और कोई अन्य विकल्प ले लीजिए, या यही 4 विकल्प रहने दीजिए। तो आप इन 4 विकल्पों में से कौन सा उगाएंगे, ये एक माइक्रो इकोनॉमिक्स से जुड़ा प्रश्न है। तो ये विकल्प डिटरमाइन करता है कि भविष्य में आपको कितना फायदा होगा। ये एक ऐसी चीज है जो कि माइक्रो और मैक्रो दोनों के ही स्कोप में शामिल है कि नेचुरल रिसोर्सेज का एलोकेशन कैसे होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स, ये जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है ये जुड़ी हुई है साइंस ऑफ वेल्थ से। बेसिकली वेल्थ यानी दौलत, किसी देश की कितनी दौलत है, वो किस वजह से है, ऐसे कौन से प्राकृतिक संसाधन है जिनकी वजह से वो दौलत है, ये है साइंस ऑफ वेल्थ। एडम स्मिथ ने भी 1776 में जब अपनी बुक पब्लिश की थी द नेचर एंड कॉजेज ऑफ वेल्थ ऑफ नेशंस, तो उन्होंने उसमें भी यही जिक्र करने की कोशिश की कि कुछ देशों के पास जो उनकी वेल्थ है वो थोड़ी ज़्यादा है और दूसरे देशों की वेल्थ उतनी नहीं है। तो ये जो है ये डिफरेंस क्रिएट करता है उन लोगों के, आम जनों की, उनकी ज़िंदगी में, उनके जीवन स्तर में। उदाहरण के तौर पर अगर हम पर कैपिटा इनकम की बात करें, हर एक व्यक्ति की जो औसतन आय है, तो वो सबसे ज़्यादा अमेरिका की नहीं है, ना वो कनाडा की है, ना वो यूरोपियन कंट्रीज़ की है, वो है मिडिल ईस्ट, द ऑयल प्रोड्यूसिंग एंड एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, उनकी सबसे ज़्यादा यू कैन से पर कैपिटा इनकम है। क्यों? क्योंकि तेल के कुएं पाए गए वहाँ के डेजर्ट्स में। उसने उनकी इकोनॉमी को इतना बूस्ट कर लिया है कि वहाँ के लोग अब एक अलग ही लाइफस्टाइल में जीते हैं। लग्जरी की कोई कमी नहीं है, बिल्कुल लग्जरी कार्स, लग्जरी घर, एक से एक ऊंची इमारतें, ये सब उन्हें एक तरीके से गिफ्ट के तौर पर मिला है नेचर की तरफ से। और वो है तेल, कच्चा तेल, जिससे आगे पेट्रोल, डीजल, वैक्स, पैफरिन, एसफॉल्ट, ये सब मटेरियल्स निकल सकते हैं और ये सभी वैल्यू की चीज़ें बेची जा सकती हैं। तो इकोनॉमिक्स का एक बड़ा स्कोप तो है जो वेल्थ है नेशंस की, उससे जुड़ा है। उसके अलावा मटेरियल वेलबींग, कोई इंसान कितनी समृद्धि के साथ जी सकता है, ये भी इकोनॉमिक्स का स्कोप है। सिर्फ माइक्रो इकोनॉमिक्स का नहीं, मैक्रो का भी यही स्कोप है। कुछ जगह माइक्रो और मैक्रो के जो स्कोप हैं वो ओवरलैप करते हैं। तो बेसिकली व्हाट वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इज कि किस तरीके से लोग जीवन व्यापन करते हैं और उसके पीछे लॉजिक क्या है। क्या उनकी इनकम वैसी है? क्या इनकम के साथ वो खर्चा करना पसंद करते हैं? क्या उन्हें मनी मन ये संतुष्टि है कि भविष्य कुछ बुरा नहीं होने वाला है, इसलिए वो आराम से खुले दिल के साथ खर्च कर सकते हैं? अगर यदि ऐसा है तो फिर आप कह सकते हैं कि वहाँ मटेरियल वेलबींग काफ़ी है। यू कैन से कि मेटेरियलिस्टिक है थोड़ा बहुत ये सब्जेक्ट माइक्रो इकोनॉमिक्स का। ये एक व्यक्ति के खुद के फायदे पर फोकस करता है कि वो वैसे कैसी जिंदगी जी रहा है, कैसे घर में रह रहा है, कैसी गाड़ियां चला रहा है, कैसे कपड़े पहन रहा है, कितने वैल्यू की हैं ये सब चीज़ें। ये सब डिटरमाइन होती हैं इकोनॉमी से और माइक्रो इकोनॉमिक्स से। एंड ऑफ कोर्स साइंस है ये
माइक्रो इकोनॉमिक्स चॉइस मेकिंग की, विकल्प, कोई पर्सन किस चीज का विकल्प चुनता है, ये एक साइंस है। और इसे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कुछ चीजों के साथ कि अगर आपके पास दो विकल्प हैं और ए विकल्प जो है वो बी से बेटर है तो आप ए चुनेंगे। इस तरीके से ये इसके चार एस्पेक्ट्स हैं। पहला तो ये है कि इकोनॉमिक्स एक साइंस है। दूसरा एस्पेक्ट ये है कि हर व्यक्ति के यू कैन से वांट्स अनलिमिटेड हैं। वो चाहते हैं कि सब कुछ हो जिंदगी में, किसी चीज की भी कोई कमी नहीं हो। ऑल आई वॉन्ट इज एवरीथिंग, ऐसा कई बार आपने सुना भी होगा। लेकिन तीसरा पॉइंट ये है कि वी हैव स्कार्स मीन्स, हमारे जो यू कैन से प्राकृतिक संसाधन है वो सीमित हैं, वो बहुत ज्यादा नहीं है। और गांधी जी ने भी ये बात कही थी कि इस धरती पर हर किसी व्यक्ति की जरूरत के लिए तो काफी है, लेकिन लालच के लिए काफी नहीं है प्राकृतिक संसाधन। तो हमारे पास बहुत ही सीमित संसाधन है जिनसे हमें अपना जीवन व्यापन करना है। और जो चौथी चीज है वो ये है कि हर संसाधन का एक ही उपयोग नहीं है, कई कई संसाधन के मल्टीपल उपयोग हैं, ऑल्टरनेटिव यूजेस। बहुत सारे ऐसे संसाधन हैं जिनके कई और मल्टीपल यूज हैं। और उसके अलावा माइक्रो इकोनॉमिक्स साइंस है ग्रोथ और डेवलपमेंट की। कोई देश विकसित है, विकासशील है, इन चीजों में फर्क क्या है, इससे डील करता है इकोनॉमिक्स। और इन्हीं से जो प्रभाव पड़ता है आम आदमी के जीवन पर, वो क्या खा रहा है, क्या पहन रहा है, इन सब चीजों पर कुल मिलाकर ये डिटरमाइन करता है कि कोई देश विकसित है या विकासशील है। तो ग्रोथ, डेवलपमेंट इन टर्म्स से जुड़ा हुआ है माइक्रो इकोनॉमिक्स या खुद इकोनॉमिक्स। ग्रोथ एक मॉनेटरी चीज है, पैसे में जो इंक्रीज हो रहा है, जो किसी भी कंट्री की जीडीपी में इंक्रीज हो रहा है, वो ग्रोथ है। डेवलपमेंट एक क्वालिटी से जुड़ी चीज है कि क्वालिटी वाइज क्या अलग हो रहा है। पहले लोग मछली पकड़ते थे, अब लोग फैक्ट्रियों में काम कर रहे हैं। आने वाले वक्त में हो सकता है वो सर्विसेज में जाएं, हो उससे आगे आने वाले वक्त में हो सकता है वो रिसर्च करें और वर्ल्ड को अपनी रिसर्च प्रदान करें। इस चीज को हम कहते हैं डेवलपमेंट। अब हम डिस्कस करते हैं कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स ऑफ एन इकोनॉमी, कुछ ऐसी बुनियादी समस्याएं जो हर अर्थव्यवस्था को, हर एक देश को, हर एक राज्य को उनसे निपटना जरूरी है। कुछ ऐसे फैसले हैं जो हर किसी को करने जरूरी हैं। तो उनमें से उन सब का जो मुख्य जो रूट है, जो जड़ है, वो है स्कार्सिटी, अर्थात कमी। प्राकृतिक संसाधन, सारे संसाधन असीमित स्रोत नहीं है, वो सीमित हैं अपनी मात्रा में। हो सकता है कि हम सनलाइट को, सौर ऊर्जा को अनलिमिटेड मान लें, बट वो भी वक्त के साथ ही आती है, उसे हम एक साथ उपयोग नहीं कर सकते। तो कम या ज्यादा हम कह सकते हैं कि हर प्राकृतिक संसाधन अनलिमिटेड या असीमित नहीं है, वो सीमित रहता है। और यही है सारी समस्याओं की जड़। और इसी वजह से हर देश को कुछ जरूरी फैसले लेने पड़ते हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन है एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज के अंडर में, व्हाट टू प्रोड्यूस, क्या उत्पाद करें, किस चीज का प्रोडक्शन करें। तो इसमें काफी सारे विकल्प आ जाते हैं। आप चाहें तो चावल बनाएं, गेहूं बनाएं, ब्रेड बनाएं। जब ये चीजें काफी मात्रा में बनने लग जाएं तो फिर आप हो सकता है कि आप हथियार बनाना स्टार्ट कर दें, आप खिलौने बनाना स्टार्ट कर दें, आप शिक्षा से जुड़ी सामग्री बनाना स्टार्ट कर दें। तो क्या प्रोड्यूस करना है, ये एक मुख्य सवाल है। उसके अलावा सेकंड क्वेश्चन है हाउ टू प्रोड्यूस, कैसे प्रोड्यूस करना है, कौन सी टेक्निक का यूज करते हुए किसी भी उत्पाद को प्रोड्यूस करना है,
क्योंकि जिस तरह की आप टेक्निक यूज करेंगे उस हिसाब से उसकी कीमत बढ़ती चली जाएगी, और हद से ज्यादा क्वालिटी देना किसी चीज को महंगा कर देता है, फिर आपको उसके ग्राहक ढूंढना पड़ सकता है। और ये एक अर्थव्यवस्था से जुड़ा एक सवाल है कि हम किसी चीज को कैसे उसका उत्पादन करें, क्या मशीनों का उपयोग करें, क्या मनुष्य का उपयोग करें। कुछ देशों में मनुष्य ज्यादा हैं, आबादी ज्यादा है, मशीनें उतनी नहीं हैं, तो आप चाहेंगे कि आपके मनुष्य जो हैं वो किसी सकारात्मक कार्य में लगें, तो आप सोचेंगे कि अपने उत्पादन मनुष्य से करवाएं। कुछ ऐसे देश भी हैं जहां आबादी कम है लेकिन विकास अच्छा है, हो रहा है, तो वहां वो मशीनों का उपयोग करेंगे। तो कैसे उत्पाद करना है, ये भी एक प्रश्न है। और फिर एक सवाल उठता है, किसके लिए उत्पाद करना है, फॉर हुम टू प्रोड्यूस। तो इसमें हमें सोचना पड़ेगा कि कोई भी चीज जो बनती है वो किसके लिए बननी है, उसका कितना वो प्रोडक्शन करने वाला व्यक्ति खुद उपयोग करेगा और कितना वो डिस्ट्रीब्यूट करेगा मार्केट में अन्य लोगों के लिए। और इकॉनमी का एक बड़ा हिस्सा है मार्केट। तो ये कुछ केंद्रीय समस्याएं हैं जो कि किसी भी एक यूं कह सकते हैं देश को उसका जवाब देना जरूरी है। और इससे जुड़ा एक ग्राफ होता है प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, पीपीसी। ये जो ग्राफ होता है ये कुछ एक क्वार्टर सर्कल जैसा होता है, जिसमें कि आप दो अलग अलग प्रोडक्ट्स के बीच में फैसला करते हैं कि आपको किसका कितना प्रोडक्शन करना है। एक तरफ मान लीजिए कि राइस को हम 0 प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो वीट को कितना कर पाएंगे, और अगर हमने वीट को 0 प्रोड्यूस किया तो राइस को कितना प्रोडक्शन कर सकते हैं हम। और फिर इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ा जाता है क्वार्टर सर्कल से। और ये जो क्वार्टर सर्कल है ये डिटरमाइन करता है, अगर एक अर्थव्यवस्था अपना पूरा बल लगा दे, सारे संसाधन लगा दे, तो इन दो गुड्स के बीच में वो कौन सी क्वांटिटीज डिसाइड कर सकती है कि अगर चावल 0 है तो गेहूं कितना बन सकता है, और अगर गेहूं 0 है तो चावल कितने बन सकते हैं। और अगर आप दोनों ही कुछ मात्रा में प्रोड्यूस करना चाहते हो कोई बीच की जगह, तो फिर वो आप कैसे कर पाओगे, चावल कितना होगा, गेहूं कितना होगा। और जाहिर सी बात है इस कर्व के उस तरफ प्रोडक्शन करना संभव नहीं हो पाएगा। इस कर्व के अंदर अंदर ही आप प्रोडक्शन कर सकते हैं। अगर आप इस कर्व पर हैं तो आप पूर्ण उपयोग कर रहे हैं संसाधनों का, इस कर्व के अंदर कहीं प्रोडक्शन कर रहे हैं तो आप पूर्ण उपयोग नहीं कर रहे हैं। और यदि टेक्नोलॉजी में सुधार की वजह से अगर सिर्फ चावल का प्रोडक्शन ही थोड़ा बेहतर हो सकता है, थोड़ा ज्यादा हो सकता है, तो ये कर्व एक तरफ से आगे बढ़ जाएगा। इन अदर वर्ड्स उसमें वीट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, सिर्फ राइस का प्रोडक्शन ज्यादा हो जाएगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वीट का प्रोडक्शन ज्यादा हो जाए और राइस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़े। तो इस तरीके से ये कर्व वक्त के साथ बदल भी सकता है। और अगर ये दोनों ही गुड्स को ज्यादा प्रोडक्शन में हेल्प करने में मदद कर रही है टेक्नोलॉजी यानी हमारी तकनीक, तो कहीं ना कहीं ये कर्व पूरा ही आगे खिसक जाएगा, जिससे पता चलता है कि टेक्नोलॉजी पहले के मुकाबले ज्यादा है। अब हम दोनों चीज को, राइस और वीट दोनों की ही ज्यादा मात्रा प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये है कुछ केंद्रीय समस्याएं जो कि हर अर्थव्यवस्था इनसे जूझती ही है। और एक और, अभी तक हमने एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज की बात की है, एक और पॉइंट आता है फुल यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। जो संसाधन है उनका बेहतर उपयोग, उनका पूर्ण उपयोग, ये भी एक चैलेंज है। कई बार संसाधन वेस्ट हो जाते हैं, उनका अच्छा उपयोग नहीं हो पाता, तो ये भी एक समस्या है। और उसके अलावा
संसाधन का सिर्फ पूर्ण उपयोग ही बड़ी चीज नहीं है, एक चीज है एफिशिएंसी, किफायत। उनका संसाधनों का एफिशिएंसी के साथ, किफायत के साथ उपयोग करना जरूरी है। और जो तीसरा पॉइंट आता है वो है ग्रोथ ऑफ रिसोर्सेज। भविष्य में ये संसाधन क्या आज के मुकाबले ज्यादा हो सकते हैं, क्या ऐसा संभव है या नहीं, इस पर हम डिस्कस करते हैं कि क्या भविष्य में ये संसाधन आज के मुकाबले ज्यादा हो सकते हैं, क्या मानव संसाधन ज्यादा हो सकते हैं, क्या तकनीकी संसाधन ज्यादा हो सकते हैं। ये वो समस्याएं हैं कुल मिलाकर जो किसी भी अर्थव्यवस्था को जो भी संचालन कर रहा है उस व्यक्ति को इसका जवाब देना जरूरी होता है। और इन प्रश्नों के छोटे छोटे वर्जन्स का जवाब हर एक प्रोड्यूसर को भी देना पड़ता है कि उसे क्या प्रोड्यूस करना चाहिए अपने मैक्सिमम बेनिफिट के लिए। ऑफ कोर्स माइक्रो में अगर आप हैं तो इसका मतलब है आप अपना फायदा सोचेंगे, और अगर आप मैक्रो में हैं तो आप पूरे देश का, पूरी कम्युनिटी का फायदा एक साथ सोचेंगे। प्राइमरीली फर्क यही है। ओके, आई कंक्लूड दिस लेक्चर। अगर कोई आपके डाउट्स हैं तो कमेंट्स में उसे प्रेजेंट कीजिए। आई विल ट्राई माई बेस्ट टू आंसर देम। थैंक यू।